तो ये है हमारा 15 बाई 15 25 गज का 1 रूम सेट, जिसमें कि बाहर ग्रेनाइट, पूरा ब्लैक पत्थर ग्रेनाइट। और ये अंदर चलते हैं हम, पहले ऊपर देखते हैं। पूरा ग्रेनाइट पत्थर है, पूरा कंप्लीट। ये ग्रेनाइट पत्थर पूरा ऊपर तक है, पूरा कंप्लीट ग्रेनाइट पत्थर। सामने हमारी किचन है, ये आ जाती है हमारी किचन। ये हमारी एंट्री है, ये एंट्री के हमारे राइट में ये किचन है, जो कि भी कंप्लीट नहीं है बट कंप्लीट हो जाएगी। और अगर हम इसी को वापसी दिखाते हैं, ये बेहतरीन कमरा, बहुत बड़ा, जो कि 50 गज के फ्लोर पे नहीं मिलता। ये देखिए, मैं आपको दिखाता हूँ इसकी पीओपी जो हो रखी है, प्लस माइनस का डिज़ाइन है, बेहतरीन चीज़ बनाते हुए। और बहुत बड़ा कमरा, शानदार टाइलें बिछी हुई हैं, वाइट कलर की फ्लोरिंग है। और ये हमारा वॉशरूम है, वॉशरूम में टाइलें लगी हुई है पूरी कंप्लीट। ठीक है, अभी कंप्लीट वर्क नहीं है बट कंप्लीट हो जाएगा। ये चारों तरफ है। ये हमारी बालकोनी रहेगी पीछे फ्रंट पे, ये बालकोनी है। फ्रंट पे एसएस की ग्रिल है। ये हमारा पूरा कमरा है, बहुत बेहतरीन कमरा, जो कि 50 गज में नहीं मिलता।